हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों ये है मेरा नया हीरो एक्सट्रीम 125R डुअल चैनल एबीएस मॉडल 2026 मॉडल जो हीरो ने रिसेंटली लॉन्च किया है और मैंने भी इसको 28 नवंबर के डेट में परचेज़ कर लिया है और चैनल पर आपको इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रंट में तो पहले आपको डिस्क ब्रेक विद एबीएस मिलता ही था, अब आपको रियर में भी डिस्क ब्रेक विद एबीएस ऐड कर दिया गया है। निसिन का ब्रेक सेटअप आपको मिल जाता है, राइड बाय वायर टेक्नोलॉजी है, क्रूज कंट्रोल ऐड कर दिया गया है और नया स्मार्ट कलरफुल मीटर आपको इसके अंदर मिल जाता है जिसके अंदर आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी देखने को मिलता है। मैं अपने दोनों चैनल पर आपको इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस दे रहा हूँ। इसका डिलीवरी एक्सपीरियंस, इसका डिटेल रिव्यू मैंने बनाया है जो यूट्यूब पे अब तक इतना डिटेल में किसी ने नहीं बनाया होगा। 35 मिनट्स का आप मेरे मेन चैनल पे जाके देख सकते हो, लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। इस बाइक को मैंने 28 नवंबर को परचेज किया है एंड फ्रॉम डे वन मैं इसके अंदर ना एक इशू फेस कर रहा था। फर्स्ट डे पे ही मैंने जब इसको राइड किया ना गाइस, तो मैंने नोटिस किया इसका जो आपको पीछे डिस्क ब्रेक का सेटअप मिलता है ना, इसके अंदर से कुछ एक स्क्वीजिंग साउंड आ रहा था इस वाले ब्रेक से, पीछे वाले ब्रेक से ची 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 इस तरीके से इसके अंदर से आवाज आता है ब्रेक मारने पे। तो मुझे लगा ना कि बाइक जो है नया है, तो इसका जो डिस्प्लेट है, जो ब्रेक कैलिपर्स है वो न्यू है। इस वजह से जब वो थोड़ा घिस जाएँगे तो उसके बाद ये आवाज़ चला जाएगा मुझे लगा। बट अब 15 दिन हो चुके हैं लेकिन अभी भी इसका इश्यू ये नहीं गया है। अभी भी इसके ब्रेक्स है ना, पिछले ब्रेक से ये स्क्वीज़िंग वाला साउंड अभी भी आ रहा है। कल शाम को ना गाइज़ मैं अपने दोस्त के साथ घूमने के लिए निकला हुआ था, तब मैंने इसके अंदर से ना जो आवाज़ है वो थोड़ा ज़्यादा नोटिस किया। तो मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया है, पहले आप ये वीडियो देखो। देखा गाइस आपने इस पे आपको कैसा आपको आवाज़ मिलता है कि चींची चींची वाला आवाज़ देखने को मिलता है। अब मुझे नहीं पता इसका एग्ज़ैक्ट रीज़न क्या है कि क्यों इसके अंदर से ये आवाज़ आता है। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, क्या आप भी अपने नए एक्सट्रीम में ये इश्यू फेस कर रहे हो या फिर अपनी किसी भी गाड़ी पे क्या आपका डिस्क ब्रेक जो है ऐसा आवाज़ करता है? क्यों करता है? क्या आपको इसका कोई सॉल्यूशन पता है? तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, जो सबके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। बाकी मैं बहुत जल्द इसका फर्स्ट सर्विस करवाने वाला हूँ और डिटेल्ड रिव्यू ज़रूर बनाऊँगा अपना सर्विस एक्सपीरियंस, तो उसपे यहाँ पे इसको दिखवा लेंगे और जो भी सॉल्यूशन मिलेगा ना आपको उसी वीडियो में बताऊँगा। एंड एक्सट्रीम पे और भी सारे वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।